लेफ्ट। ट्रैक 5 पे काफ़ी मज़ा आ रहा है। आप देखें कितना पानी है और ये आशिक भी आए मेरे साथ, जो बैठ बैठ के मोटा हो गया है। मैंने कहा कि चलो भाई ट्रैक पे। नहीं, वंडरफुल मौसम है इस्लामाबाद का। जितने भी हमारे व्यूवर्स हैं, देखने वाले लोग हैं, मैं उनको यही कहूँगा कि आप जब भी इस्लामाबाद आएँ तो जोगर आप ज़रूर अपने साथ लाइएगा और इस्लामाबाद के ट्रेल्स को ज़रूर विज़िट कीजिएगा, क्योंकि वन ऑफ द बेस्ट प्लेस है इस्लामाबाद की ट्रेक 5। ट्रेल 5 में आपको ये मतलब सबसे जो मज़े की बात है इस ट्रेल की वो ये है कि सबसे पहले ये तो फैमिली ट्रैक है, यहाँ पे स्मूथनेस ज़्यादा है। दूसरा ये है कि इधर पानी का जो है वो एक आबशार है जो आपको हाइकिंग की जो मूवमेंट्स है उसको बड़ा यादगार बना देगा। तो आपको हम भी निकले हुए हैं अभी, तकरीबन हमने कोई 1 किलोमीटर का जो है रास्ता वो तय कर लिया है। तकरीबन 2 घंटे का टोटल जो है 2 घंटे 20 मिनट का रास्ता है ऊपर मोनाल तक जाने का। हम मोनाल जाएंगे ट्रेल से, फिर वहाँ पे हमें ब्रंच करना है और ब्रंच के बाद जो है हम फिर वापस इसी ट्रेल के थ्रू वापस उतरेंगे। तो आप हमारे साथ रहिए, देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।在巴基斯坦，是这个是一个非常漂亮、非常好的国家，非常安全的国非常家。大家好，对我现在是在巴基斯坦，这个地方非常的漂亮，这个国家非常的美好。你看这里的大自然特别的漂亮，特别。
Ha. Saya sini yang macam ni apa sih? Ini mereka motor. Ah, mai tu berapa ni? हाँ Jeng jeng.